हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे योगी कंठिका के बारे में। योगी कंठिका आयुर्वेदिक फॉर्मूला पे बेस्ड एंड जीएमपी सर्टिफाइड एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है, जिसका उपयोग हम लोग गले में तुरंत राहत के लिए करते हैं। जिन्हें भी गले में खिंचखिंच है या लगातार खांसी आने की वजह से उन्हें खराश महसूस हो रहा है और उन्हें इंस्टेंट रिलीफ चाहिए, तो योगी कंठिका का उपयोग कर सकते हैं। योगी कंठिका छोटी छोटी गोलियों के फॉर्म में होती है। इसकी 2 से 3 गोलियां लेके मुंह में रखनी है। इसका इंटेक डायरेक्ट नहीं करना है। यह बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली और इजी टू कैरी है। यह योगी इंडिया ब्रांड की दवाइयाँ हैं और इसकी सबसे छोटी डब्बा 50 रुपए की मिलती है। इसमें 70 पिल्स होती है, तो आप इसका उपयोग दिन में 2 से 3 बार कर सकते हैं। इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।